हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। होप यू गाइस हैविंग एन अमेजिंग डे। और आज का ब्लॉग की शुरुआत होती है डायरेक्ट एयरक्राफ्ट से, बिकॉज आई एम गोइंग टू बॉम्बे टुडे। बहुत हो गया कुवैत, आप जाएंगे बॉम्बे, एक महीना फुल छुट्टी मनाएंगे। तो मैं हूँ अभी एयरक्राफ्ट में। बहुत ही गड़बड़ हो गई बिकॉज मेरी फ़्लाइट थी, कोलंबो गया था। कोलंबो में ढेर सारी मस्ती की वहाँ से, एंड दोपहर में ही कोलंबो से आया हूँ। एंड देन अगेन मुझे रात की फ़्लाइट वापस से पकड़नी पड़ी बॉम्बे के लिए। सो राइट नाउ आई एम इन द फ्लाइट, एज यू गाइस कैन सी। तो मैंने सोचा मैं अगर अभी ड्यूटी पे तो नहीं हूँ, तो मैं सोचा कि आप लोगों को मैं दिखा दूँ अभी फ़्लाइट कैसी होती है, क्या क्या होता है इसमें। और मेरे पीछे आप लोग देख सकते हो, इसे कहते हैं गैली। थोड़ा मैं बता दूँ आप लोगों को कैसे कैसे होता है। ज़्यादातर लोगों को ऐसा मौका नहीं मिलता है यहाँ पे आने का, तो मैं बता देता हूँ आप लोगों को। बोलते गैली, यहाँ पे आपकी जो भी है ट्रेज रहती है। यहाँ पे सबको ढेर सारा सामान, और इस ओवन में आपका खाना जो है गर्म होता है। और ये है टी कॉफ़ी, और ये है डोर, एक ये है और एक ये डोर है। एंड बाकी आप लोग देख सकते हो सर्विस चालू है, पैसेंजर लोग बैठे हुए हैं। और क्या बताऊँ आप लोग को, इतना ही बता सकता हूँ फ़िलहाल में। एंड बता दो आप लोग को टॉयलेट कैसा होता है। ये दिस इज़ A320 फ़्लाइट। सो छोटी होती है फ़्लाइट, काफ़ी ज़्यादा बड़ी नहीं होती है। पीछे अराउंड 114 लोग बैठते हैं, एंड आगे अप्रॉक्सीमेट 16 लोग बैठते हैं। सो येस, दिस इज़ अवर फ्लाइट। दिस इज़ माय वर्किंग स्पेस। यहाँ पे रोज़ का अपना काम धंधा होता है। और अभी मैं आप लोगों को टॉयलेट बता दूँ कैसा होता है इसका। सो ये रहा टॉयलेट, और टॉयलेट पे मैं काफ़ी कॉम्पैक्ट होता है टॉयलेट। सो यहाँ पे ज़्यादा जगह नहीं होती है, तो फटाफट मैं आप लोगों को बता देता हूँ क्या क्या चीज़ें हैं यहाँ पे देखने मिलेगी आप लोगों को। तो ये बेसिकली टॉयलेट है। टॉयलेट काफ़ी छोटा कॉम्पैक्ट सा है यहाँ पे। एंड आप लोगों को मैं जल्दी बता दूँ टॉयलेट में कैसा क्या क्या चीज़ें होती है। यहाँ पे रखी होती है सारी एमिनिटीज़। अगर आप लोग देखोगे आप लोगों को टिशू मिलेगा, यहाँ पे कुछ सोप्स रखे हुए हैं, एंड यहाँ पे कुछ और टिशू। एंड अगर आपको कोई कॉल अटेंडेंट को बुलाना है तो ये बटन होता है, यहाँ पे पता चलेगा आप लोगों को सीट बेल्ट साइन ऑन या ऑफ होती है। यहाँ पे आप आपका ट्रिमर लगा सकते हो। दिस इज़ वेस्ट पिन, इसको पुश करना है, आप पुश करके। एंड दिस इज़ द लॉक, इसको लॉक करना है। फिलहाल रेड है मतलब इट्स लॉक, ग्रीन है इट्स अनलॉक। यहाँ पे कोट हैंगर है, आप हैंग कर सकते हो। एनी डोर मैकेनिज्म है। एंड दिस इज़ द प्लेस वेयर यू कैन सिट एंड बी कंफर्टेबल। अगर आपके पास बच्चा है तो you guys can remove this. You guys can see in the mirror, you guys can remove this. यहाँ पे बेबी को आप बिठा के चेंज वगैरह कर सकते हो। So yes, ये था छोटा सा हमारा टॉयलेट। द वॉश बेसिन, यहाँ पे हॉट वाटर कोल्ड वाटर आता है, ऑटोमेटिक बंद हो जाता है। दिस इज़ द सोप डिस्पेंसर। यहाँ पे कुछ टिश्यू रोल है। लेट मी गाइस टेल यू, ये सिर्फ होता है यूरिनेशन के लिए। 1 नंबर चीज़ें कहते हैं हम लोग, ये इसके लिए नहीं होता बिकॉज वी डोंट हैव वाटर हियर। एंड मैं बता दूँ सिर्फ यहाँ पे फ्लश ही होता है, और कोई हैंड शावर वगैरह अवेलेबल नहीं है। सो यू गाइस कैन ओनली पी, और उसके अलावा और कुछ नहीं कर सकते हो बिकॉज पानी की किल्लत है यहाँ पर। और ये मील प्रोवाइड किया जाता है। दिस इज़ चिकन वी हैव ऑर्डर। यहाँ पे सैलड है, डेजर्ट है, वाटर विद कपलेट है, यानी एक बन मिलता है आप लोगों को। दिस इज़ द डेजर्ट ड्रेसिंग, चीज़ एंड बटर। एंड यहाँ पे ये आपको मिलता है फोक स्पून। Ladies and gentlemen, That's it. for your safety and the safety of the others, please remain seated in your class of travel with your seatbelt fastened until the aircraft has come to a complete stop.